प्रैंक करते नहीं, सिर्फ फालतूरी करते रहते हर टाइम। तो हम लोग यहाँ पे शूट के लिए थे पर्वती में, आप देख सकते हो यहाँ पे। बट क्या है, बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से हमने प्रैंक शूट नहीं हो पाया, क्योंकि कैमरे में बहुत ज़्यादा पानी जा रहा है। तो हमने आए जस्ट इंट्रो किया, एंडिंग इंट्रो किया, और बस हम फिर रिटर्न जा रहे हैं अभी। छतरी लेके भी कैमरे बिक गए। तो मैं हूँ प्रशांत, ये परशुराम, ये ओंकार और ये सागर। तो हम सभी लोग निकलते हैं अभी यहाँ से। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट